यार सुबह तो एक भी जेब ना काटी, कैसा चोर हूं मैं, मेरे मुंह पे थूक दे। असली में नहीं यार, बिना जेब काटे घर गया ना, आज फूफा खाना ना दे हुआ, तुझे पता ही है फूफा बदमाश है। अरे भैया कितनी चौकस लौंडी है ना। अरे चोर की नजर से देख, चोर की नजर से। तो गाइस अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो, इस पे कमेंट करके बताओ कैसी लगी। और यार पिछली बार एम रखा था 30,000 लाइक्स का, इस बार रख रहे हैं 40,000 लाइक्स का, तो मुझे पता है तुम लोग वो भी कर दोगे। और यार सब्सक्राइब का बटन दबाना भूलना मत यार तुम लोग।